नमस्कार, आप देख रहे हैं खास बात इंडिया। मैं हूं संजय सिन्हा। कहते हैं बेवजह दिल पे न बोझ भारी रखिए, बेवजह दिल पे न बोझ भारी रखिए, जिंदगी एक जंग है, इस जंग को जारी रखिए। आइए इसी शेर के साथ हम आगे बढ़ते हैं, खबरों की तरफ लिए चलते हैं आपको। इन दिनों फर्जी ऑफिसर्स की बाढ़ सी आ गई है। पश्चिम बंगाल में कई फर्जी ऑफिसर्स गिरफ्तार किए जा चुके हैं। एक ईडी अधिकारी, फर्जी ईडी अधिकारी को गिरफ्तार किया गया है कोलकाता से। कोलकाता के सांसद, रूलिंग पार्टी के सांसद, तृणमूल कांग्रेस के सांसद शांतनु सेन से ठगी करने की कोशिश की गई। अचानक शांतनु सेन को एक फ़ोन मिलता है और फ़ोन करने वाला अपना नाम बताता है, शांतनु मित्रा, और वो कहता है कि वो ईडी का अधिकारी है, प्रवर्तन निदेशालय का अधिकारी है। और इसके बाद शांतनु उसे बुलाते हैं, सांसद शांतनु उसे बुलाते हैं धर्मतल्ला में, कोलकाता के स्प्लैनेड में उसे बुलाते हैं, और उसके बाद पुलिस उसे गिरफ्तार कर लेती है। सांसद को पहले ही पता चल गया था कि ये कोई ठग है, फर्जी अधिकारी है, और लिहाजा गिरफ्तार कर लिया गया शांतनु मित्रा को, और ये कोलकाता का ही रहने वाला है। इस तरह के फर्जी अधिकारियों की बाढ़ सी आ गई है। इसके बाद आइए एक और खबर से हम आपको जोड़ते हैं। हमारे पास खबर आ रही है कि पूरे पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लगातार आंदोलन किया जा रहा है वैक्सीन को लेकर, फर्जी वैक्सीन को लेकर, और वैक्सीन के मामले में कोताही बरते जाने को लेकर लगातार आंदोलन किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आज बांकुड़ा में भी प्रदर्शन किया गया और कहा गया कि वैक्सीन के मामले में तृणमूल कांग्रेस सरकार की तरफ से काफ़ी फर्जीवाड़ा भी किया जा रहा है, काफी भ्रष्टाचार की जा रही है, इस तरह की बातें कही गई। यहां भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेतागण मौजूद थे, जिन्होंने गंभीर आरोप लगाए तृणमूल कांग्रेस के नेताओं पर। माता की बीजेपी आंदोलन বিজেপি বাঁকুড়া জেলার ধন্য কর্মসূচিতে দলে দলে যোগ দিন, এই জাল ভ্যাকসিনের প্রতিবাদে বিজেপির আন্দোলন চলছে চলবে, জাল ভ্যাকসিনের প্রতিবাদে বিজেপির আন্দোলন চলছে চলবে। পশ্চিম বাংলার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নাম করে আপনারা বলছেন যে পশ্চিম বাংলার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এগুলোকে প্রজেক্ট করছে। আজকে বাড়িতে বাড়িতে, আজকে ছ বছর ধরে বাঁকুড়া পৌরসভাতে আজকে কোন পেনশনের জন্য কোন রকম ফর্ম ফিল আপ হয়নি, হঠাৎ করে কি এমন উদ্রেক হলো, বাড়িতে বাড়িতে গিয়ে তাদেরকে বলা হচ্ছে আপনার কাগজ দিন, আপনার ডকুমেন্টস দিন, আপনাদের প্রত্যেকের পরিবারে একটা করে আমরা ভাতার ব্যবস্থা করব। আজকে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে ধাপ্পা দিচ্ছেন মানুষকে, কেন আসন্ন নির্বাচন রয়েছে, সেই নির্বাচন বৈতরিক নিয়ে পার হওয়ার জন্য মানুষকে ধোকা দিয়ে বোকা বানাচ্ছে। তাই আপনাদের এই বিচারকে আগামী 2026 সালে আবার বিধানসভা নির্বাচন আসছে বা পড়ছে, একটা প্রবাদ বাক্য আছে যে ইতিহাস কখনো থেমে থাকেনি, 500 বছরের মুঘল সাম্রাজ্য তাদের ধ্বংস হয়েছে, 200 বছর ব্রিটিশরা এখান থেকে হাত দিয়েছে, 34 বছর বাম শাসনে একদম অবসান হয়েছে, আপনারা তো তিন তিন করে জ্বলছেন কেবল। আপনারা জানেন যেভাবে পশ্চিমবঙ্গের মানুষকে নিয়ে যেভাবে ছেলে খেলা হয়েছে ভ্যাকসিনকে কেন্দ্র করে, ও ভ্যাকসিন দিয়ে মানুষকে মারার চক্রান্ত করা হয়েছিল। একদিকে ভুয়ো ভ্যাকসিন দেওয়া হচ্ছে, একদিকে ভ্যাকসিন নিতে গেলে বিনা পয়সায় নরেন্দ্র মোদী ভ্যাকসিন দিচ্ছে, পশ্চিমবঙ্গে ভ্যাকসিন দিতে গেলে সেখানে টাকা দিতে হচ্ছে, আবার কোনো কোনো জায়গায় ভ্যাকসিন দিতে গেলে সেখানে তৃণমূলের প্যাডে চিঠি লাগছে, বিজেপি করার অপরাধে ভ্যাকসিন নিতে দেওয়া হচ্ছে না, দীর্ঘক্ষণ লাইনে দাঁড়িয়ে আছে, টোকেন রয়েছে হাতে, আর তারপরে লাইন থেকে বার করে দেওয়া হচ্ছে যে বলছে তুমি বিজেপি করো, ভ্যাকসিন দেওয়া যাবে না। আর তাই আমরা 13, 14, 15, 16 সারা পশ্চিমবঙ্গ ব্যাপী সিএমওএইচ যেরম আছে, এসডিও অফিস আছে, ডিএম অফিস আছে, প্রত্যেকটা জায়গায় আমরা এই ভুয়ো ভ্যাকসিন থেকে আরম্ভ করে ভ্যাকসিন নিয়ে রাজনীতিকরণের প্রতিবাদে আমরা শান্তিপূর্ণ অবস্থান বিক্ষোভ করছি। আর সেইভাবে আজকে বাঁকুড়ায় সিএমওএইচের অফিসের সামনে আমরা এই বিভিন্ন যে কারণগুলো বললাম সেই কারণে আমরা অবস্থান বিক্ষোভ করছি।
ব্যাপারটা হচ্ছে যে সমস্যা সাধারণ মানুষ ভ্যাকসিন পাচ্ছে না, তো সেখান থেকে বলা হচ্ছে যে ভ্যাকসিনের সাপ্লাই নেই, কি বলবেন? দেখুন, কালকে কেন্দ্রীয় স্বাস্থ্যমন্ত্রী পরিষ্কার করে দিয়েছেন কোন রাজ্যে কত ভ্যাকসিন যাচ্ছে। পশ্চিমবঙ্গের ক্ষেত্রেও পরিষ্কার ব্যবস্থা বলে দিয়েছেন যে কত ভ্যাকসিন এখন অবধি এসছে। এবং শুধু তাই নয়, ভ্যাকসিন কবে কবে কোন রাজ্যে যাবে যাতে দিতে সুবিধা হয় মানুষকে, যাতে অরাজকতা সৃষ্টি না হয়, তার জন্যে আগের থেকে জানিয়ে দেওয়া হচ্ছে। কিন্তু দুর্ভাগ্য, আমাদের পশ্চিমবাংলায় কোনো ইনফ্রাস্ট্রাকচার নেই, কোনো রকম পদক্ষেপ নেই, আর তাই এখানে এসে পুরো ব্যাপারটা গুলিয়ে যাচ্ছে, আর তাই জন্যে সাধারণ মানুষের এই দুর্গতি হচ্ছে। পুরোপুরি রাজ্য সরকার দায়ী, আর আমি তো বলবো এই সরকারটা যেরকম ভুয়ো ভ্যাকসিন দেওয়া করাচ্ছে, সেরকম এই যেরকম ভুয়ো ভ্যাকসিনের সরকার, এই সরকারটাই ভুয়ো হয়ে গেছে। কারণ মানুষকে বলেছিল তো বিনা পয়সায় ভ্যাকসিন দেবে মমতা ব্যানার্জি, তাহলে কি এই ভুয়ো ভ্যাকসিন দেওয়া তো মানুষকে মানুষকে মারার জন্য ব্যবস্থা করেছিল? আমরা সেখানেই প্রশ্ন রাখছি। আর এই ভ্যাকসিন ব্যবস্থার তদন্ত হওয়া উচিত। মন্ত্রীদের ছবি রয়েছে, সাংসদকে ভ্যাকসিন দিচ্ছে, একটা গ্রেপ্তার হলো তারপর? আমরা চাই মন্ত্রীদেরও জিজ্ঞাসাবাদ করা হোক, তৃণমূলের নেতাদের জিজ্ঞাসাবাদ করা হোক। আর এই অবিলম্বে মানুষের যে দুর্গতি চলছে, বেছে বেছে তৃণমূলের লোকেদের ভ্যাকসিন দেওয়া হচ্ছে, ভ্যাকসিন নিয়ে রাজনীতিকরণ বন্ধ করার জন্য আবেদন করছি আমরা মুখ্যমন্ত্রীকে। सड़क हादसे लगातार हो रहे हैं। बाराबनी से हमारे पास एक खबर आ रही है, आसनसोल के बाराबनी से खबर आ रही है कि बाराबनी में रोड की हालत बेहद ख़राब है, ख़ास तौर से दुमहानी बाज़ार और आसपास के इलाके की जो सड़क है बहुत बुरे हाल में है, इसकी वजह से लगातार सड़क हादसे हो रहे हैं। आज भी एक सड़क हादसा हुआ, एक पिकअप वैन की वजह से आज एक सड़क हादसा हो गया, बिजली विभाग के पिकअप वैन की वजह से 3 बच्चे घायल हो गए और एक बड़ा हादसा हो सकता था लेकिन नहीं हुआ। इसकी वजह से यहां के लोगों में खासी नाराजगी है और नाराजगी के आलम में यहां के लोगों ने सड़क मार्ग को अवरुद्ध कर दिया, सड़क मार्ग जाम कर दिया। तकरीबन 2 घंटे तक यहां सड़क मार्ग को अवरुद्ध रखा गया। आखिरकार यहां के जो मुखिया है, ग्राम पंचायत के मुखिया, वो यहां पहुंचे और उन्होंने पहुंचकर लोगों को समझाया, तब जाकर पथावरोध खत्म हो सका। पुलिस के अधिकारी भी इस मौके पर मौजूद थे, बाराबनी थाना के अधिकारीगण मौजूद थे और इनके समझाने बुझाने के बाद आखिरकार यहां के लोगों ने पथावरोध को रोक दिया। आइए दिखाते हैं एक रिपोर्ट आपको। ঘটনা হয়েছিল এই বাস গাড়িটা আসছিল মাস্টার ঠেলাটা নিয়ে পেছন দেখতে, ওই গাড়িটা এত স্পিডে আসছিল এই খারাপ রোডের মধ্যে, ওই গাড়িটা এসে পেছনে মারে, পেছনে মেরে এইখানে 3 বাচ্চা একদম স্পটে মাসের মধ্যে দিয়ে আটকে যায়, এখানে আটকে যায়। কোথাকার বাচ্চাগুলো কোথাকার? कुलटी विधानसभा क्षेत्र से हमारे पास आ रही है खास खबर। कुलटी विधानसभा क्षेत्र के बराकर फारी में आज एक महत्वपूर्ण बैठक हुई। आपको बता दूं कि यहां पुलिस की हिरासत में श्यामल बावरी नामक एक युवक बुरी तरह घायल हो गया, उसे अस्पताल में दाखिल करा दिया गया। इससे पहले एक युवक की मौत भी हो चुकी है और इसे लेकर काफ़ी बवाल मचा था और यहाँ बराकर फाड़ी के जो यहाँ के जो प्रभारी थे उनको डिसमिस कर दिया गया, उनको यहाँ से हटा भी दिया गया, खास कर दिया गया उनको। अब श्यामल बावरी की स्थिति में सुधार आ रही है, इसे लेकर आज बराकर फाड़ी में बराकर फाड़ी के नए प्रभारी हेमंत दत्ता की देखरेख में यहाँ एक बैठक हुई और इस बैठक में बावरी समाज के लोगों ने खास तौर से हिस्सा लिया और बावरी समाज के लोगों के साथ पुलिस अधिकारियों ने बातचीत की और उनसे सहयोग की अपील की गई। यहाँ खास तौर से मौजूद थे हेमंत दत्ता जो प्रभारी बनाए गए हैं बराकर फाड़ी के, उनके साथ सुब्रत सिन्हा भी थे पुलिस अधिकारी और इन दोनों अधिकारियों ने यहाँ बावरी समाज के लोगों से बातचीत की और उनसे अनुरोध किया गया कि इस मामले को लेकर बहुत ज़्यादा तूल
पकड़ने की जरूरत नहीं है। ये मामला बहुत ही मामूली सा मामला है, इसमें शांति बनाए रखने की जरूरत है। इस तरह की बातें हुई और ये मीटिंग तकरीबन 1.5 घंटे तक चली और इस मीटिंग के दौरान कई मुद्दों पर बातचीत की गई। बर्नपुर के हीरापुर थाने में आज एक शांति कमेटी की बैठक की गई। मुसलमानों का पवित्र त्यौहार बकरीद आने जा रहा है और इस त्यौहार को शांतिपूर्ण तरीके से मनाया जाए, इसे लेकर बातचीत की गई। पुलिस के अधिकारियों ने विशेष तौर से यहाँ सामाजिक संगठनों और मुसलमान समुदाय के लोगों के साथ बातचीत की और बातचीत करने पर ये इस बात को लेकर पहल की गई कि शांतिपूर्ण तरीके से इस पवित्र त्यौहार को मनाया जाए। इस मौके पर यहाँ के थानेदार प्रसन्न जीत खास तौर से मौजूद थे और उन्होंने यहाँ के लोगों से विशेष रूप से बातचीत की गई और पीस कमेटी की इस बैठक में ये फैसला लिया गया कि इस बार बकरीद का त्यौहार काफी शांतिपूर्ण तरीके से मनाया जाएगा, सादगी के साथ मनाया जाएगा। আমরা ঈদ বলতে যা বুঝি, ঈদ মানে খুশি, ঈদ মানে মিলন। তো আমরা এই বকরি ঈদের একটা পিস মিটিং, একটা কোঅর্ডিনেশন মিটিংয়ে আপনাদেরকে আমরা ইনভাইট করেছি। আপনারা আমাদের ইনভাইটেশনে সাড়া দিয়েছেন এবং এখানে এসেছেন, এর জন্য প্রথমে আমি সবাইকে অভিনন্দন জানাই। যাই হোক না কেন, ধর্মীয় অনুষ্ঠানে যেটা সব নর্মালি আমরা যেটা দেখতে পাই সেটা একটা গ্যাদারিং হয়, আনন্দের দিনে, খুশির দিনে, মিলনের দিনে তো গ্যাদারিং তো হয়, এটা তো হয়ই। কিন্তু কোভিড প্যান্ডেমিকের জন্য উসকো দিখানে কে লিয়ে ইব্রাহিম নে উসকা লড়কা জো ইসমাইল কো উসকো কুরবানি কর দিয়ে থে। তো অ্যাকচুয়ালি তো গড আল্লাহ दोनों को खुश हुए थे कि लड़का और के मेरा एक्चुअली ये सोई ओबीडियंस टू गॉड कि हम लोग अल्लाह के कि मतलब अल्लाह के लिए हम लोग हमारा सबसे जो प्यारा है उसको भी हम लोग कुर्बान कर सकते हैं। एक बात आपको बोलते हैं, ये कोविड का लाइफ से तो टीचिंग हम लोग को मिलता है। एक बार उसका घर में कोई गया था, ये थोड़ा अच्छा गले में बोलने लगा क्योंकि एक्चुअली हजरत मोहम्मद ने कोविड ने उससे कुछ बोरो के कुछ उधार लिए थे। तो उसका जब ये बोला था कि क्यों ये बोला है, लोगों ने नहीं बोलना था जिसको, पर ये भी बोला कि कई अगर शांति का वार्ता देश ग्रीटिंग्स दे और फैमिली को मेंटेन करे और रात की टाइम में दान करे, रात में दान करे तो आज का मीटिंग हो गया वो